बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुमरा टेक्निकल टीवी देखने वाले तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि फ़्रिज की गैस हर साल न्यू चार्ज करवाने की ज़रूरत होती है या नहीं होती। अगर होती है तो क्यों, अगर नहीं होती तो क्यों। और दूसरा नंबर, फ्रिज के किस किस हिस्सों में गैस मौजूद होती है और कौन कौन सी जगह पर फ्रिज की गैस जो है वो सर्कुलेशन करती है। इस बारे में हम आज की वीडियो में डिटेल के साथ बात करने जा रहे हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए हुए घंटी के निशान को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी यानी कि टाइम के ऊपर मिलता रहे। और चलते हैं अब हम वीडियो की तरफ। और वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दिया करें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। सबसे पहले दोस्तों हम शुरू करते हैं कंप्रेसर की तरफ से। कंप्रेसर के साथ जो जैसे आपको पता है कि लेंथ लगी हुई है, गैस जब हम चार्ज करते हैं कंप्रेसर में जाती है, कंप्रेसर से बाहर निकल कर ये पीछे कंडेंसर में घूमती है। कंडेंसर की जो ये नालियाँ आपको नज़र आ रही हैं दोस्तों, ये होती हैं लोहे की या कापर की। उसके बाद वर्किंग करके ये फ़िल्टर में आ जाती है और फिल्टर से होती हुई कैपिलरी ट्यूब जो ब्रिक पाइप आपको नज़र आ रहा है, ये हमें जाकर फ्रीज बॉक्स में ऊपर ले जाता है जो हमें कूलिंग देता है। वहाँ से अपनी वर्किंग करके वापसी ये कंप्रेसर में आ जाती है। तो ये तो होगी इसकी वर्किंग। और इन हिस्सों में पहला नंबर कंप्रेसर, पीछे कंडेंसर, अंदर वेपोरेटर यानी कि जो कूलिंग जहाँ पर हम बर्फ़ जमाते हैं या अपनी कोई चीज़ें ठंडी करते हैं वो वाला हिस्सा, उसमें दोस्तों गैस मौजूद होती है। फ्रीज़र की जो अंदर अपना नालियाँ होती हैं वो ये आप देख लें, ये अंडरग्राउंड अपना फोम के अंदर ये दफन होती हैं। तो ये होती हैं दोस्तों सिल्वर की, पीछे कंडेंसर लोहा या कापर, इन दोनों में से किसी एक चीज़ का होता है। और कंप्रेसर, उसके अंदर मोटर पंप मौजूद होता है। तो ये एक मिसाल के तौर पर मैंने आपको फ्रिज दिखाई। इसके ये है अंडरग्राउंड और ये है ओपन, जो ये आप देख रहे हैं, ये जो आपको ऊपर नज़र आ रहे हैं ये दोस्तों इसके पाइप हैं। इसके अंदर गैस जो है अपनी सर्कुलेशन करती है यानी कि वर्किंग करती है। तो ये देख लें ऊपर, ये सारे ही पाइप हैं जिसके अंदर हमारी गैस जो है वो गुजरती है और हमें कूलिंग मिलती है इससे। तो अब बात करते हैं दोस्तों इसकी कि इसकी गैस जो है हमें हर साल न्यू डलवाने की ज़रूरत होती भी है या नहीं होती, इस बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको एक मिसाल देता हूँ कि हम एक मोटरसाइकिल लेते हैं, उसकी ट्यूब में हवा होती है, वो जब तक पंचर ना हो, कहीं से लीक ना हो तो वो हवा कहीं नहीं जाती। सेम वही प्रोसीजर फ्रिज का है। अगर 50 साल भी फ्रिज की पाइप कहीं से कोई लीक नहीं होगा तो फ्रिज की गैस जो है वो लीक नहीं होगी। बस सिंपल सी एक ही बात है। उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ आ गई होगी, आपका माइंड क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।